एक फ्यूचरिस्टिक सिटी के आसमान में रोज एक बंदर उड़ता था। सब उसे कहते थे उड़ान वाला दोस्त। वो हर दिन किसी न किसी की मदद करता। एक दिन नदी के किनारे लोग चिल्लाए, बचाओ, एक लोमड़ी पानी में गिर गई है। सब डरे हुए थे। तभी आसमान से एक तेज परछाई नीचे आई। वो बंदर था। उसने हवा में घूमा और एक झटके में लोमड़ी का हाथ पकड़कर उसे बचा लिया। लोमड़ी मुस्कुराई, तुमने मेरी जान बचाई। बंदर हंसता हुआ बोला, मदद मेरा काम नहीं, मेरा सुख है। फिर वो फिर से उड़ा और सबके दिल में बस गया, बंदर हीरो।